दोस्तों, दुनिया में कई रहस्यमयी जगहें हैं जिनके बारे में जानकर हैरानी होती। साइंटिस्ट आज तक इस रहस्यों से पर्दा नहीं उठा पाए हैं। आज हम आपको एक रहस्यमयी विलेज के बारे में बताएंगे। इस विलेज से डरावनी कहानी जुड़ी हुई है। यह रहस्यमयी विलेज इंग्लैंड में स्थित है। यहाँ के लोगों को अपने विलेज से बहुत ज्यादा प्यार है, लेकिन लोग चैन से सो नहीं पाते हैं। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ऐसी क्या बात है। दरअसल इस विलेज में रात दिन एक अजीबोगरीब आवाज आती है। इस आवाज ने सालों से लोगों के सुकून को छीन रखा है। जहां पर आप रहस्यमयी आवाज को आसानी से सुन सकते हैं, यह आवाज वहां के लोगों को इफेक्ट कर रही है। सबसे हैरानी वाली बात यह है कि यह आवाज कहां से आती है, इसके बारे में किसी को नहीं पता है। इंग्लैंड के यॉर्कशायर में स्थित इस विलेज में दिन रात एक रहस्यमय आवाज सुनाई देती है। हमिंग साउंड की पीछे की वजह क्या है? इस सवाल का जवाब आज तक कोई नहीं तलाश पाया है। यहाँ के लोग कई सालों से इस रहस्यमयी आवाज को सुन रहे हैं। इस आवाज का सोर्स क्या है, सालों से यह जानने की कोशिश की जा रही है। लोकल अथॉरिटी ने इस आवाज के सोर्स का पता लगाने के लिए एक कंसल्टेंट भी रखा था, लेकिन उसे भी कोई सक्सेस नहीं मिल पाई। स्थानीय लोग बताते हैं कि यह आवाज वॉशिंग मशीन और डीजल इंजन के चलने की तरह होती है। लगातार गांव में इस तरह की आवाज आने से लोगों के मेंटल हेल्थ पर इफेक्ट पड़ रहा है, क्योंकि इसकी वजह से लोग रात में सो नहीं पाते हैं। कुछ लोगों का कहना है कि यह आवाज सुनकर उनके दिमाग की नस फटने लगती है। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यह रहस्यमयी आवाज से लोग कान और दिमाग पर दबाव महसूस करते हैं। लोग अपने गांव और घर को पसंद करते हैं, लेकिन इस आवाज से परेशान हैं। ईयर 2019 में लोगों ने यह रहस्यमयी आवाज सुनी थी। इसके बाद गांव वालों ने लोकल अथॉरिटी से इसकी शिकायत की। इसके बाद अभी तक यह पता नहीं लगाया जा सका है कि यह आवाज कहां से आती है। तो आज हमने इंग्लैंड के यॉर्कशायर में स्थित इस मिस्टीरियस विलेज के बारे में जाना। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल थ्योरी ब्रेकर को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।